को दूध पिलाने के बाद डकार ज़रूर दिलानी है। जब हम बच्चे को डकार यानी बर्प नहीं दिलाते हैं तो काफ़ी प्रॉब्लम्स इसी चीज़ से हो जाती हैं। हमें समझ में नहीं आता, हमें लगता है कि बच्चे ने डकार नहीं लिए, बच्चा सो गया है, अब क्या किया जाए। तो देखिए, बच्चे को फीड कराने के बाद आपको बच्चे को बर्प दिलाना है इस तरीके से लेकर, और अच्छे से इसको बर्प दिलाने की कोशिश कीजिए। अगर बच्चा सो जाता है बाई चांस, तो भी आपको बच्चे को इस पोजीशन में लेकर 10 मिनट तक ऐसे ऐसे उसकी पीठ को जो है सहलाना है, ताकि जो पेट में बाई चांस हवा चली जाती है फीड लेते वक्त, चाहे ब्रेस्ट फीडिंग करते वक्त या फिर फॉर्मूला मिल्क लेते वक्त, तो वो हवा अच्छे से सेटल हो जाए और बच्चे को कॉलिक या गैस की प्रॉब्लम ना हो। ये चीज़ सबसे ज़्यादा